रिलैक्स रहिए, वो काफर में रिलैक्स करो हाथ। गुड बॉय, गुड बॉय। ओह शंदर का टॉय। आधा घंटा ये हमने मरबा से सैरी ले ली है आज। हेलो दोस्तों आज का व्लॉग शुरू करते हैं। और आज का व्लॉग हम शुरू ही लाहौर में कर रहे हैं। क्या बात है। पहुंच चुके हैं ये लाहौर में, क्योंकि आज ना मैंने एक कायरोप्रैक्टर है, बड़े मशहूर है पाकिस्तान के, रिजवान हमीद उनका नाम है। वो काफ़ी ज़्यादा अवार्ड याफ्ता है रिजवान साहब। तो वो कायरोप्रैक्टर हैं, वो जो कड़ाके वगैरह काट के नहीं, वो जिस्म को आपको अलाइनमेंट सेट कर देते हैं। इसको टिर-टॉर टेक्नोलॉजी कहते हैं, टिर-टॉर। अच्छा, वो करते हैं, वो आपको बड़ा मज़ेदार किस्म का सेशन होता है। क्या बोला तूने? हाँ, वो पहले वीडियो बनाई थी मैंने इसकी, लेकिन वो उसमें फिर मैं उसकी वीडियो शूट नहीं कर सका था, वो सेशन की जो वो अबे जल्दी बोल। मेरे कड़ाके निकाल रहे थे। तो आज मैं इंशाल्लाह उनसे परमिशन लेके इसकी शूट करूंगा वीडियो। बोलदा प्यारा अंगड़ी दे दिल दा सितारा ते वीर मेरा कोड़ी चढ़े। हाँ ये कर लो पहले। तो यार मैप ला लिया, गवाच ना जाइए। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। A few moments later. क्लिनिक पे हम पहुंच चुके हैं, क्लिनिक में बैठे हुए हैं। हम वेट कर रहे हैं, अभी हमारा टाइम आने वाली है, हमारा नंबर। और ये इनका वेटिंग रूम है। सिकंदर ने अपना ड्रैगन स्नेक लगा लिया। ये उनका ना स्टूडियो है, जिम, यानी कि उन्होंने स्टूडियो बनाया हुआ है। ये भी वो ट्रीटमेंट के लिए जो है ना यूज़ करते हैं, अपने पेशेंट्स का जो ट्रीटमेंट है ना, उनको एक्सरसाइज करवा के जो है ना ये उससे भी ट्रीटमेंट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं लाइव ही करता हूँ, लेकिन मैं कम करता हूँ। पहले मैं बहुत हाँ, तो फिर मैं अब जो है वो धुमधाम में कम करता हूँ, छुपा के रखता हूँ। अल्लाह कहते कुरान में दिखा के करो, उसको छुपा के करो, वरना यकीन करें लाइव मेरे लिए ज़्यादा बेहतर है। हाँ, इसलिए कि उसमें सब रिकॉर्ड हो जाता है कि आप कितना टाइट कर रहे हैं, ढीला नहीं छोड़ रहे, तो वीडियो दिखा रहे थे भाई करम से दे रहे हैं ऐसे। हाँ, तो वो मेरे लिए बेहतर है। लाइव इज ऑलवेज बेटर फॉर मी। प्लीज रिलैक्स रहिए, वो काफर में भाई जी वो पैसे बना दे चैनल, मैं भी बना सकता था। आपका तो बड़ा अच्छा ही होता है। नहीं कहा ना, लेकिन मैं नहीं चलाता ना, वैसे सारे शेयर नहीं हुए। रिलैक्स करो हाथ। उसने अपने लिहाज से काम करना है क्रिश्चियन ने, मैंने अपने लिहाज से नहीं। मैं इन्हीं लिहाज से बीच में मुझे डालना जरूरी है ना, इसलिए कि उससे बात की भाई क्या हुआ। हाँ, वो जो कहते हैं वो कर लें, बस कर लें जाए, उसको रिलैक्स करो, इधर छोड़ दो, माशाल्लाह, इधर छोड़ो, रिलैक्स करो, और फिंगर्स क्रॉस, कम अप और ले जाओ, पिसा, गुड बॉय, मुझे करेगा, इधर मुंह पे, और इसको ऐसे कीजिएगा, यहाँ पे इसको ऐसे, इधर छोड़ो, और उल्टा देखो, देखो अब ये मुझे करने दे रहा ना, इट्स वेरी इजी। जहाँ लोग मुझे करने नहीं देते तो इट टेक्स टाइम। हाथों को बाहर निकालो, थोड़ा नीचे हो जाओ, हल्का सा, बस टेक अ डीप ब्रेथ इन, ब्रीथ आउट, धीरे छोड़ो, गुड बॉय, धीरे छोड़ो, प्लीज, गुड बॉय, relax, come on, good boy, excellent, लंबे सांस और बाहर, लंबे सांस और बाहर, ढीला, गुड बॉय, ढीला, गुड बॉय। आपको पता है कितनी टाइम के लिए होती है, मैं चढ़ा दूंगा यूट्यूब पे, मेरे पास एक्सरसाइज कभी नहीं करता, ढीला छोड़ देंगे भाई, वो आज ही मैं करना है ना, हम रिकॉर्ड हो रहे हैं ना, उठाएगी तो आप ही पता लग जाएगा कि करते हो इसको। है देखो, ये रिकॉर्ड हो गया। So, हमेशा वीडियो मेरे हक में जाती है, आपके हक में कभी नहीं जाएगी। यही तो लॉजिक है उसकी थेरेपी में जा रहा है, वो लाइव चला देता है, उसमें क्लाइंट बसता है, जो क्लाइंट तंग कर रहा होता है
वो तंग जानबूझ के नहीं कर रहा था, वो इनवॉलंटरी न्यूरॉन्स होते हैं। पेन हो रही होती है तो वहां पे बॉडी खुद ही अपने आप को टाइट कर लेती है, आप नहीं करते, ये मैं जानता हूँ। लेकिन जब तक आप कोशिश नहीं करेंगे ना तो काम करना मुश्किल हो जाएगा। फिर ढीला छोड़, ये देखें, ये है वो कोशिश जो आप नहीं कर रहे। ढीला छोड़े, ट्रस्ट आपने अल्लाह पे करना, मेरे पे नहीं। ढीला छोड़ दे, गुड बॉय, गुड बॉय। रिलैक्स करो, गुड, रिलैक्स करो, ढीला छोड़ो प्लीज। ढीला, गुड बॉय। रिलैक्स करो, ये देखो, ये सही, गुड बॉय, गुड बॉय। रिलैक्स, गुड बॉय। साइड पे गड़बड़ नहीं, गुड। Take a deep breath in, breathe in. 20 seconds. Change. Deep breath in. Breathe out. Good boy. And out. Very nice. Who's said? 2 months. After 2 months. जी जनवरी में आए थे। January. After 2 months. 2 months is enough. You can heal by now. Relax करो. और ढीला छोड़ो. No, bस. Relax. इसको ऐसे got it. मेरे पानी है। Straight. कब जान लगवा रहे हो ना? Relax. ढीला. आगे. छोड़िएगा। माफ कर दीजिए। ढीला. Good boy. Relax. नहीं, भाई दूसरा रखना। डॉक्टर भागते हैं। Take your breath out. Grab your ankle. जैसी बात है। बहुत बड़ा काम किया। बहुत सही है। ढीला छोड़। Good boy. Malik, Dr. Malik है ना? Whether or not I'm some I'm going to see some. Check it. दुबई की टिकट में कंसेशन दिलवाओगे ना तो मैं सीधा लगा। बहुत बाइक। ये चीज़ें जो Breathe out. इसको कहते हैं भाई नेक पुल, वो पहले वाला रंग ताकि आप समझे कि हो गया। फिर मेरे साथ ये अल्लाह का नाम लिया और देखे दोनों मोरे खुल गए हैं ना। आज अल्लाह ताला ने अच्छे खोले, देखिए आपने। पहले से बहुत बेहतर था जी। सेशन हो गया जी मेरा और मैं बहुत लाइट फील कर रहा हूँ, इतना सुकून, बहुत अच्छा लग रहा है। और ये बहुत अच्छे एक्सपर्ट हैं इरफान साहब, ये देखें जी। मेरे बगैर नहीं आपका। ये इन्होंने, अब मैं बहुत लाइट फील कर रहा हूँ, बहुत अच्छे एक्सपर्ट है रिजवान साहब। अल्लाह अकबर, अल्लाह की तारीफ। भाई साहब कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? तो जाके मैकडॉनल्ड ले लेते हैं यहाँ से, क्योंकि भूख लग चुकी है। क्या खा रहे हो? वही नहीं, इतनी फेंकना, खा लो इसे मिनी, खा लो इसको, जल्दी से खा लो। मानो आपकी किधर है? चलो जी, चलो आप भी खा लो। ये देखो सिकंदर का हैप्पी मील। चलो इसको खोलो, इसमें से कौन सा टॉय निकलता है? ओ सिकंदर का टॉय, चलो जी, ये हमारा फूड आ गया है, अभी हम खाएंगे। हम पहुंच चुके हैं वापस फैसलाबाद और अखीर बैटरी डाउन हो चुकी है। वाह भाई ले आए यार, बड़ी अच्छी सर्विस है यार। ये लस्सी है जी, बड़ी अच्छी सर्विस। मुझे था अभी आप लगा देंगे कोई आधा घंटा। ये हमने मरबा से सैरी ले ली है आज, ठीक है जी, ओके। चलो जी, तो अभी फिर चलते हैं, हम घर जाके करते हैं सहरी मुबारक, और सहरी मुबारक करके हम जो है वो सो जाएंगे। सुबह हमने अपनी एक डेट है उस पर जाना है, तो फिर वो आपकी डेट ना समझिए। हाँ वो डेट, वो वाली डेट नहीं, कोर्ट की डेट पे जाना है। वो मैं सारी कहती होगी मैंने ऐसे कह दिया डेट पे जाना है,
मैंने भाई कोर्ट की डेट पे जाता हूँ मैं, बस हवा निकल गई। दूसरी डेटों पे नहीं जाता। जी दोस्तों, सहरी हो चुकी है और अब जो है ना वो मैं एक चक्कर लगाऊंगा भाई, वॉक करूंगा और उसके बाद बस अब मैंने नमाज पढ़ के सो जाना है। ओ यार मच्छर किधर आ गया। ओए हाँ ये कर लो पहले। तो भाई आज का व्लॉग करते हैं यहाँ पे ख़त्म। आपसे मुलाकात होगी कल।